वेलकम टू अद्दू एंड ममा। फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे लेमन कोरिएंडर सूप। ये टेस्टी और हेल्दी है, मेरा पर्सनल फेवरेट है। आपको ये ज़रूर पसंद आएगा। आपको ये सर्दी खांसी में बहुत अच्छा लगेगा। तो चलिए बनाते हैं। इसके लिए हमें चाहिए हरी मिर्च, 4-5 लहसुन की कलियाँ, नींबू, छोटी सी अदरक, धनिया पत्ते और थोड़े से वेजीज, थोड़े बीन्स, एक गाजर और थोड़ा सा गोभी। आप कोई भी गोभी ले सकते हैं। हमने ये नींबू का रस निकाल कर लिया है। बाकी सारे चीज़ों को बारीक काट कर रखेंगे। ये सूप इजीली बनता है और इसमें हमने कोई मिलावट नहीं की है, तो बहुत हेल्दी है। अब हम गैस ऑन करेंगे। एक कढ़ाई या पैन में थोड़ा सा तेल डालेंगे। सबसे पहले अदरक लहसुन को भुनेंगे और फिर हम हरी मिर्च डालेंगे। फिर हम इसमें बाकी के वेजिटेबल्स डालेंगे। इस स्टेज में हम धनिया पत्ते नहीं डालेंगे। पहले ये वेजिटेबल्स को थोड़ा नरम होने देंगे और हम इसमें डालेंगे नमक। इसे 2 मिनट भुनने के बाद हम इसमें पानी डालेंगे और नींबू का रस डालेंगे। पानी आप जितने लोगों के लिए बनाना चाहते हैं उतना डालिए, और अगर आपको सूप गाढ़ा बनाना है तो थोड़े से कॉर्नफ्लावर में थोड़ा पानी मिलाकर इसमें डाल सकते हैं, तो सूप गाढ़ा बन जाएगा। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप इसे नहीं डालना चाहते तो ऐसे ही सूप पी सकते हैं। इसमें उबाल आने के बाद हम इसमें धनिया पत्ते मिलाएंगे। ये सबसे लास्ट में मिलाएंगे, ये जल्दी काले पड़ जाएंगे, इसलिए आप गरम गरम सूप सर्व कीजिए। और अगर आप बाद में सर्व करना चाहते हैं तो धनिया पत्ते बाद में मिलाकर उसे गर्म कीजिए 1 मिनट के लिए, और आपका सूप तैयार। आपको वीडियो पसंद आया तो ज़रूर लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब बटन रेसिपी के नीचे रेड कलर में है, उसे प्रेस कीजिए।